हेलो स्टूडेंट्स, टुडे इज़ 16th ऑफ अप्रैल 2021 एंड द डे इज़ फ्राइडे। दिस वीडियो इज़ फॉर क्लास 4 सब्जेक्ट इंग्लिश ग्रामर, चैप्टर नंबर 1, अल्फाबेटिकल ऑर्डर और वी कैन से दैट द डिक्शनरी आल्सो, बिकॉज वी नो दैट ऑल वर्ड्स in the dictionary are written in alphabetical order. So the question is, what is alphabet? What is alphabet? A set of letters in a fixed order that you use when you are writing a language. A set of letters in a fixed order that you use when you are writing a language. So children, there are 26 letters in the English alphabet. The big letters are called capital letters and the small letters are called small letters. Out of 26 letters, 5 letters are vowels. A, E, I, O, U. There are 5 vowels in the English alphabet, A, E, I, O, U. And the other letters in the alphabet like B, C, D, F, G, etc. are called consonants. अल्फ़ाबेट एक निश्चित क्रम में लिखे गए अक्षरों का सेट होता है जिसे हम लिखते समय उपयोग करते हैं। वर्ड्स आर फॉर्म्ड बाई दीज लेटर्स। वर्ड्स आर फॉर्म्ड बाई दीज लेटर्स। विद द हेल्प ऑफ दीज लेटर्स वी कैन फॉर्म वर्ड्स, बट अ वर्ड मस्ट हैव अ मीनिंग। For example, D-O-G, dog, O-G-D, do these group of letters make sense? No, they don't make sense. So we can say that O-G-D group of letters is not a word. Means a group of letters without meaning is not a word. Look at the following letters: M N O, C T O, O O D. Do these group of letters make sense? No, they don't make sense. So we can say that these group of letters are not words, they are just letters. ग्रुप ऑफ लेटर्स को हमें ऐसे फॉर्म करना होता है जिससे कि वह वर्ड यानी शब्द बन जाए। हर एक शब्द का कोई ना कोई अर्थ जरूर होता है। यदि किसी ग्रुप ऑफ लेटर्स का कोई अर्थ नहीं निकलता है, जिसका मतलब है कि वह कोई शब्द नहीं है, उसे हम शब्द नहीं कहेंगे। लाइक ओ जी डी, इसका कोई मतलब नहीं है। और इसे अगर हम एक फॉर्म में लिखते हैं लाइक डी ओ जी, तो ये डॉग बन गया। इसका मतलब है कि डी ओ जी एक वर्ड है, शब्द है। ओ जी डी कोई वर्ड नहीं है, उसका कोई मतलब नहीं निकल रहा है। स्टूडेंट्स, अ डिक्शनरी प्रेजेंट्स द वर्ड्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। This makes it easier for us to find the meanings of the words. A dictionary presents the words in alphabetical order. This makes it easier for us to find the meanings of the words. Telephone directories and encyclopedias arrange names and entries in alphabetical order. डिक्शनरी में हर एक शब्द अल्फाबेटिकल ऑर्डर में प्रस्तुत किए जाते हैं। डिक्शनरी में हर एक शब्द अल्फाबेटिकल ऑर्डर में प्रस्तुत किए जाते हैं
जिससे कि हमें किसी भी शब्द का अर्थ खोजने में आसानी हो। टेलीफोन डायरेक्टरीज और एनसाइक्लोपीडियाज में भी नामों और जो भी एंट्रीज होते हैं वे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही अरेंज होते हैं। So the question is, write in alphabetical order the names of any four. And the words are friends, colors, animals, and countries. We have to write it in alphabetical order. So first we see that A, animals. The word animals starts with the letter A, and we know that letter A comes first in the alphabet. So we will write first animals. Done. Thereafter we will find, is there any word which starts with the letter B? No, there is no word which starts with the letter B. Is there any words which starts with the letter C? Yes, there are two words which starts with the letter C, colors and countries. If we see these two letters, colors and countries, we cannot say that which come first. Now see, starting two letters, C-O. Starting two letters, C-O are common in both words. If we see the letter CO, we cannot say that which come first. Then we will see the letter third. So third letter is L. In the word colors, third letter is L. And in the word countries, third letter is U. The number of L in the alphabet is 12, and in the alphabet the number of U is 21. Which comes first, 12 or 21? 12 means L comes first in the alphabet. Now we can say that colors, after animals, after the word animals, colors word comes second. Animals, then colors. Thereafter we will write countries, and which one is left? Friends. Then you can write friends. These are the sequence. These are the sequence in alphabetical order. Next is write each set of words in alphabetical order. तो स्टूडेंट्स, इसे हमें अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। फर्स्ट सेट इज एंट, मंकी, एलिफेंट, टॉर्टोइज एंड शार्क। देयर आर फाइव वर्ड्स एंड वी हैव टू अरेंज दीज वर्ड्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। एज वी नो दैट ए कम्स फर्स्ट इन अल्फाबेट, सबसे पहले ए आता है इंग्लिश अल्फाबेट में, सबसे पहले ए आता है, तो इसीलिए हम फर्स्ट नंबर पे कौन सा वर्ड लिखेंगे? एंट, ए एन टी, एंट। सो स्टूडेंट्स, वी हैव टू फोकस ऑन फर्स्ट लेटर ऑफ ईच वर्ड। हमें जो वर्ड्स दिए गए उनके फर्स्ट लेटर पे फोकस करना है, उसके अकॉर्डिंग ही हम इसे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज कर सकते हैं। सो फर्स्ट एंट, देन सेकेंड वन विल बी एलिफेंट, सेकेंड वर्ड होगा एलिफेंट, क्योंकि ई का जो नंबर है वो फाइव है, नंबर फाइव पे इंग्लिश अल्फ़ाबेट में ई नंबर फाइव पर आता है, तो इसीलिए हम सेकेंड वर्ड लिखेंगे एलिफेंट। नेक्स्ट विल बी मंकी, क्योंकि एम का जो नंबर है वो थर्टीन है, एम थर्टीन नंबर पे है और ई फाइव नंबर पे, तो इसीलिए एलिफेंट के बाद आएगा मंकी। देन विच वर्ड्स आर लेफ्ट? टॉर्टोइज एंड शार्क। एंड वी नो दैट एस, लेटर एस कम्स ऑन 19 नंबर, इंग्लिश अल्फ़ाबेट में एस 19 नंबर पे आता है एंड टी 20 नंबर पे आता है, इसीलिए पहले हम क्या लिखेंगे? शार्क, एंड देयर आफ्टर वी विल राइट टॉर्टोइज। इन नेक्स्ट सेट देयर आर फाइव वर्ड्स। फर्स्ट इज बीन्स, सेकेंड बनानास, थर्ड एप्पल्स, फोर्थ वन इज ककम्बर्स एंड लास्ट वन इज कैरट्स।
So here we have to write these words in alphabetical order. So students, for arranging these words in alphabetical order, we have to focus on the letters first. First letter पे हमें focus करना है. So first word है जो beans, उसका first letter है B. Second में bananas, इसका भी first letter B है. Then third is apples, तो first letter is A. Apples में first letter क्या है? A. So सबसे पहले हम कौन सा letter word लिखेंगे? Apples. Then apples के बाद क्या आएगा? जो letter B से start होते हैं. यहाँ पर हम देख सकते हैं कि दो words हैं जो B से start है, beans and bananas. तो beans और bananas में से कौन सा पहले हम लिखेंगे? तो first letter B सेम है, तो इसीलिए हम second letter पे focus करेंगे. तो beans में second letter E है और bananas में second letter A है. और English alphabet में हम देखते हैं कि E जो है वो 5 नंबर पे आता है, 5th नंबर पे, और A first नंबर पे. तो इसीलिए हम bananas को second नंबर पे लिखेंगे, उसके बाद beans लिखेंगे. Then which words are left? Cucumbers and carrots. तो दोनों में first letter same है, C, C. तो second letter पे हम focus करेंगे. तो cucumbers में C, U है, U. और carrots में A है, तो A पहले आएगा. तो इसलिए हम fourth number पे लिखेंगे carrots, then cucumbers. Now see worksheet, which depends on the topic alphabetical order. You have to do this worksheet in your English grammar notebook. जब आप इस टॉपिक के एक्सरसाइजेस को अपनी कॉपी में लिख लेंगे, उसके बाद आपको वर्कशीट भी उसी कॉपी में करना रहेगा. सो फर्स्ट क्वेश्चन इज, विद द हेल्प ऑफ द लेटर्स यूज्ड इन द वर्ड एजुकेशन, फॉर्म द फॉलोइंग वर्ड्स. जो वर्ड एजुकेशन है, उस वर्ड के लेटर्स का यूज करके आपको कुछ वर्ड्स फॉर्म करने हैं. लाइक फर्स्ट इज, इट इज़ एन एनिमल. ये एक एनिमल का नाम है जो कि आपको एजुकेशन वर्ड में से फाइंड आउट करके यहाँ पर राइट करने हैं. और जो कि ब्लॉक्स दिए गए हैं, थ्री ब्लॉक्स हैं, देयर आर थ्री ब्लॉक्स. टू यू हैव टू राइट द नेम ऑफ एन एनिमल जिसमें थ्री लेटर्स हों. नेक्स्ट, वी कैन कैच बटरफ्लाइज विद दिस. हियर ऑल्सो देयर आर थ्री ब्लॉक्स. देन इट मीन्स द सेम एज गिविंग समथिंग टू समवन. It means the same as giving something to someone. So there are six blocks and three letters are already written, D and T. तो आपको इनके बीच के letters को write करने हैं इसमें. इसका मतलब है कि किसी को कुछ देना, it means the same as giving something to someone, किसी को कुछ देना. तो इसका word, एक word, particular word है जिसे आपको यहाँ पर write करने हैं. Then last one is, the lion lives here. Lion का ये घर, lion यहाँ पर रहता है. तो इसका आंसर आपको यहाँ पर राइट करना है. देन सेकेंड वन इज, राइट ईच सेट ऑफ वर्ड्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर. तो ये जो दो सेट्स दिए गए हैं वर्ड्स के, उसे आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करके अपनी नोटबुक में लिखना है. थैंक यू.